और बैठने में लेटने में बहुत दिक्कत थी। स्पाइन पूरा नीचे से ऑलमोस्ट डैमेज ही था, है ना। तो 15 सीटिंग में काफ़ी सही हो गया है। मूवमेंट में प्रॉब्लम नहीं है। सुबह उठने पे जो एड़ी में दर्द होता था वो नहीं है अभी। सजेशन मेरा सबको यही रहेगा कि एक बार आके देख लो, कहीं नहीं हो रहा है ठीक तो यहाँ तो हो ही जाएगा। हाँ बिल्कुल, मैं तो आती रहूँगा क्योंकि मैं बहुत परेशान रहा हूँ। ये ऊपर का कॉलर बोन और ये सब मेरा काफ़ी रिलैक्स भी है। ओ